हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल दिलदार फार्मेसी में। सिरप ग्रिलिंटस एंटी एलर्जिक नॉन नारकोटिक कफ सुपरजेंट सिरप है। इस सिरप का इस्तेमाल सूखी खांसी या गले में खराश होना, नाक से बार बार पानी बहना और खांसी के साथ साथ सूखे फंदे लगना, इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। सिरप ग्रिलिंटस किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। बात करते हैं इसकी डोज की। इसकी एडल्ट डोज 5 से 10 ml दिन में 3 बार और छोटे बच्चों में इसको आधा चम्मच 2 से दिन में 3 बार डॉक्टर की सलाह अनुसार दी जाती है।